अनिकेत जी प्लीज पिकअप द कॉल। मिस्टर अनिकेत प्लीज कॉल उठाएं और बात करें। अनिकेत जी को आपको दिल से कॉल कर रहा है, आपसे बहुत जरूरी काम है तो आपके पास कॉल लगाया है। प्लीज पिकअप द कॉल अनिकेत जी। अनिकेत जी अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो समय निकालकर प्लीज उसका कॉल उठाएं और जाने कौन आपको कॉल कर रहा है। मिस्टर अनिकेत प्लीज पिकअप द कॉल। अनिकेत जी प्लीज कॉल उठाएं और बात करें। अनिकेत जी प्लीज पिकअप द कॉल।